हेलो फ्रेंड्स, मैं मंजू श्रीवास्तव अपने चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आप ये जो देख रहे हैं ये बर्ड हाउस मैंने बनाए हैं। अभी गर्मियों में चिड़ियों को चाहिए होते हैं इसलिए मैंने बनाए हैं, और मेरे यहाँ वैसे भी बहुत सारी चिड़ियाँ रहती हैं। तो अभी मैंने इनको कैसे बनाया है ये आगे आपको दिखाती हूँ। ये मैंने वेस्ट बॉटल से और बनाए हैं इसमें, और कुछ एक दो चीज़ें मैंने बाहर से ली हुई हैं, है ना। तो आइए आप देखते हैं कि इनको बनाना कितना आसान है। फ्रेंड्स, ये बाउल है और ये मुझे 5 रुपए की ली थी मैंने, प्लास्टिक वाली। और ये तो मेरी वेस्ट बॉटल है और किसी जूस वूस की थी उसकी। तो अब मैं पहले यहाँ इसमें एक होल करूँगी और एक होल यहाँ करूँगी, ठीक है। और इसको मैं यहाँ से घोंसले के लिए जगह बनाऊँगी, तो मैं आपको करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देख लिए मैंने काट दिए यहाँ से, इसमें गरम कील से छेद किया है, सेम इसमें किया है। और इसको ये हॉट नाइफ से ही काटा है और एक छेद यहाँ किया है। तो इसमें एक डंडी लगाएंगे जिस पे कि बर्ड बैठ सके। अब इसको हम डेकोरेट करते हैं, ठीक है। तो देखिए, पहले तो ये वाला सामान हमें डेकोरेशन में चाहिए होगा। ये सिल्वर और गोल्डन स्टार्स हैं, ये फ्लावर्स हैं जो आपको किसी भी बच्चों की क्राफ्ट की शॉप पे मिल जाएंगे। ये फेविकॉल है छोटा, ये क्विक फिक्स है, ये लेस है। ये तो मतलब पुरानी बची हुई थी किसी चीज़ में से मेरे पास, ये वो है ना। तो इनको अब हम लगाना शुरू करते हैं। इसमें थोड़े ना तार लगा हुआ था, वो मैंने काट दिया फ्लाई उससे। और ये ऐसे इधर से इधर तक सारे में ये फ्लावर्स ही लगा देंगे। घर अच्छा सुंदर होना चाहिए कि चिड़िया भी रहे तो सोचे वाह भाई वाह, मज़ा आ गया रहने का, ठीक है ना। अब बाकी इसमें इधर से इधर तक लेस लगाती हूँ, मैं दिखाती हूँ आपको कर। ये इधर गोलाई पे ना थोड़ा सा ये शल आएगी, इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ हल्का सा ना कट लगा देते हैं। इसके ऊपर ओवरलेप हो जाएगा, ठीक है ना। फिर हमारा ये बिल्कुल सही आ जाएगा। इधर तक इसको काट लेते हैं इधर से। मैं आपको सुखा के दिखाती हूँ, ये ना भी गीला है तो सब खिसकता जा रहा है इधर से उधर तक। ये 5 इंच लंबा तार लेकर और इसको मैंने डबल कर लिया है, और इसमें से इसको निकाल देंगे ताकि इसको टांगने के लिए ना लूप सा बन जाए। इसको अंदर से ऐसा दोनों साइड अलग अलग दिशाओं में फैला देंगे, ठीक है। जब इसको उस पर कैप पे लगाएंगे तो अब ये लटका रहेगा। इसमें रस्सी वगैरह भी लगा सकते थे, मैंने लगाई नहीं क्योंकि गिलहरियाँ ना काट देती हैं रस्सी, इसलिए इसको नहीं लगाई। अब ये इसको डेकोरेट कर लेते हैं। ये सारे एक्रिलिक वाले कलर्स ही हैं, कुछ एक्स्ट्रा नहीं है इनमें। मैं करके दिखाती हूँ पूरा आपको। तो फ्रेंड्स, ये रेडी हो गया है
अभी आप देखिए इसमें मैंने क्या किया है कि इसमें ये तो आर्टिफिशियल फूल क्राफ्ट की शॉप पे मिलते हैं, ये लेस भी बची हुई थी वो लगाई है। ये झाड़ू की सीख है, जिसे झाड़ू आप फूल झाड़ू जब खोलते हैं तो उसमें ये गोल गोल निकलती हैं सरकंडे की ना, ये वो है। तो वो डंडी लगाई है कि वही बाहर निकल के बैठने का इंतज़ाम, ठीक है। और ये कटोरी इसलिए उल्टी करके रखी है कि बारिश होए तो पानी अंदर घोंसले में ना जाए, ठीक है। तो ये थोड़ा सा शेड हो गया उससे। बाकी ये भी किसी गिफ्ट विफ्ट में आते रहते हैं ना, वो उनमें से काट के लगाया था ये। और ये बर्ड भी किसी चीज़ में आई हुई थी तो वो उसमें से निकाल के लगा दी है, तो इस तरह से। और ये बीच बीच में स्टार्स भी लगा दिए हैं, क्योंकि अब बच गए थे, ले आई थी तो उनको कि मैंने कहा चलो उनको ख़त्म करो, नहीं तो फिर रखने की दिक्कत होती है कि कहाँ बचा के रखो। तो ये इस तरह से बन गए। तो ये मैंने 4 बनाए हैं। अब मैं आपको इन्हें उस पर लटका के दिखाती हूँ ट्री पे कि कैसे लगते हैं। आई थिंक मुझे तो ठीक लग रहे हैं, बर्ड्स को भी शायद पसंद ही आएंगे। आप लोगों को कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आई होप मेरा वीडियो आपको पसंद आएगा और आप भी इसी तरह से अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं, अपनी बालकनी वगैरह में भी दीवार पे टांग सकते हैं ऐसे बर्ड हाउसेस बना के। सवेरे जब आप आएंगे चाय पीने तो चू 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 बहुत अच्छी लगेगी। तो इसी तरह के किसी नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में फिर उपस्थित होंगी। तब तक के लिए बाय बाय।